If you announce your goals to others, you are less likely to succeed. अर्थात यदि आप अपने लक्ष्यों या गोल्स को दूसरों को बताते हैं या प्रदर्शित करते हैं तो आपके सफल होने की संभावना कम हो जाती है, आपका मोटिवेशन गिर जाता है और दूसरों की नज़र में उठने के लिए आप वो गोल पाना चाहते हैं जो आपके अंदर कॉन्फिडेंस को कम कर देता है। इसलिए मेहनत खामोशी से करो, मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे।